welcome to Modern Men's. टाइटल पर समझ आ चुका होगा। आज हम एक डॉग शो में जा रहे हैं। हमारे साथ ये हमारी शेडो, जिसको आप जानते होंगे, ये हमारे साथ जाएगी और साथ पार्टिसिपेट भी करेगी। और गाइस, अगर मेरे बाल आज अच्छे नहीं लग रहे तो सॉरी, खुदा की कसम आपको मैं शेयर नहीं कर सकता कि मैं कितनी जल्दी तैयार हुआ हूँ। और सुबह मैं इवेंट में था तो इस वजह से मेरे बाल, मैं कैप पहन के उधर गया था, गर्मी का मुझे कैप उतारनी पड़ गई है, इसलिए मेरे बाल बिल्कुल तैयार नहीं है। पता है मॉडर्न में, लेकिन कॉन्फिडेंस इज द की, सो वी कैन रॉक इट। और I think so there is the dog show. डॉग शो There's the dog show, I think so. हाँ, तो भैया का क्या सीन है सारा? किधर आए हुए हैं? अब हम यू पार्क आए हुए हैं। दिस इज यू पार्क रावलपिंडी क्रिकेट ग्राउंड में है और ऑलरेडी डॉग शो एंड आई एम वेरी एक्साइटेड। मुझे लगता है कि हम लेट हो गए हैं, 2 घंटे लेट हैं। लेकिन चलो लेट्स चेक। उम्मीद पे दुनिया का है। मैं तो गाइस व्यू चेक करें, बड़े खूबसूरत ग्राउंड है। गाइस मैं इधर आ रहा हूं, बहुत अरसे बाद आ रहा हूं। बच्चों में इधर आते हैं। फाइनली हियर एट द डॉग शो, पीछे दिखाऊं। as you can see, dog show has been started and we are just arriving, so let's see what happens. पिटबुल्स, बहुत बड़ी मिथ है पिटबुल्स के बारे में कि दे आर एग्रेसिव एंड वेरी टेम्पटिंग डॉग्स। एज यू कैन सी हियर, दे आर नॉट इवन बार्किंग और अटैकिंग और रिएक्टिंग एनी वायलेंस टुवर्ड्स एनी डॉग। दे आर वेरी कॉम। This is sponsored by Smart Heart and there's some stalls there. Dog food by Smart Heart and a shop for dogs. And gosh, really beautiful yaar.
मैंने शेडो का भी नंबर आना है डॉग शो पे। और भूख लग रही तो हमने कहा कुछ पी ले। भूख लग रही तो पी ले अकल। सो गाइस मैंने डॉग शो में आके ये सीखा है 3 चीज़ें डॉग शो के एटिकेट होते हैं। एक तो कभी भी किसी कुत्ते को जाके सीधा प्यार ना करें, हमेशा मालिक से पूछें, क्योंकि अगर कुत्ता अग्रेसिव निकला मालिक भी नहीं बचेगा और आप भी नहीं बचोगे। और तीसरी बात ये, अगर आप कुत्ता लेते हैं प्लीज़ की बहुत छोटी सी रखें, रख के ट्राई करें कर लें, उम्मीद है किसी बंदे से एडवाइस दें। बाकी डॉग शो और एक चीज़ पॉइंटर्स पे पहला गाइस, डॉग शो घुमाने के लिए कुत्ते की जगह नहीं है। यहाँ कुत्ते को हार्नेस बना के प्लीज ना लाएं। दिस नॉट अ पार्क, इट्स अ डॉग शो। यहाँ पर कुछ अग्रेसिव कुत्ते होते हैं, वो फ्रेंडली कुत्ते होते हैं, तो आपको पता नहीं क्या वो कुत्ता। और हमेशा एक लीश एक्स्ट्रा रखें। शेडो जरा शेडो से मिलो यार। शेडो किधर की है? हमारी जिगरी अल्लाह करे दीजिए। यूट्यूबर ऑफ इस्लामाबाद। अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं? ठीक ठाक हैं? ये देखें जरा, इनका डॉग तो देखें जरा, ये तो देखें। अच्छा जी सर, जरा बताएंगे ये है कौन? ये जर्मन शेफर्ड है, ठीक है, स्टॉकआउट में 3 मंथ्स की फीमेल है। ये इसकी मदर है और ये इसकी मदर है। वाह वाह शारून भाई, देखें जरा फ्रैंक के साथ डॉग भी। बस क्या करें, शौक की बात है ना। यूट्यूब फैमिली इकट्ठी हो ही गई है। अब ये हमारे आप डॉग दे सकते हैं। हम यूट्यूब के अलावा भी शौक रखते हैं थोड़े बहुत, लेकिन बड़ा मुश्किल है यार इसको निभाना। वाइट तो नहीं खड़ा? नहीं। वेरी ब्यूटीफुल माशाल्लाह। पिटबुल और अमेरिकन बुली? ये अमेरिकन, ये उसी का बच्चा है। अच्छा उसी का बच्चा है। वाह माशाल्लाह, अमेरिकन बुली जी। बहुत खूबसूरत, बहुत। नहीं वो उसका पता चल रहा है, इसके भी फैसले खराब। सो क्यूट डॉग। वो दोनों उसने दोनों कहानी अंदर तो एक ही तरह करती है। इधर मैं हूँ स्टू के साथ, बहुत ही प्यारा डॉग है ये। इसकी एज क्या है? 2.5 ईयर्स। फिर ठीक है, मैंने बोला अगर मन से तो फिर मसला है। बहुत अच्छा डॉग है यार ये। शरून मुझे अपने दोनों डॉग पकड़ा के चला गया है, वो अपना व्लॉग बना रहा है और मुझे के ड्यूटी पे लगा गया। दिस इज़ अ ग्रेट पपी एंड मामा, लुक हाउ ब्यूटीफुल शी इज। शेफर्ड्स आर वन ऑफ द मोस्ट कॉमन डॉग्स इन पाकिस्तान। लेकिन मैं ये कहना चाहूँगा कि जर्मन शेफर्ड्स के बहुत स्टैंडर्ड्स हैं। आप जब भी कोई जर्मन शेफर्ड अगर परचेज़ करते हैं या अडॉप्ट करते हैं तो नो प्रॉब्लम, दैट्स योर। अगर आप ब्रीड परचेज़ करने जा रहे हैं तो प्लीज़ ऐसे बंदे के पास जाएँ जिसको नॉलेज हो या जो रेप्यूटेबल ब्रीडर हो। जर्मन शेफर्ड एवी कहीं से ना ले लें। फैशन स्टेटमेंट, ऐसी रस्सी अगर आप डॉग शो में लेके आते हैं ना तो बस बहुत दुख की बात है, बहुत दुख की बात है। और ये मेरी नहीं है, ये भाई लेकर आए थे। ये पीछे जो लाल शर्ट में देख रहे हैं इन भाई की है। तो प्लीज़ डॉग शो में स्टील लीश इज़ नॉट गुड। कुत्ते पे जुल्म है, आपके हाथ के ऊपर जुल्म है, हर तरह जुल्म है। अगर आपने डॉग लेकर आना है ना तो उसको एक परफेक्ट पॉलिएस्टर की लीश ले लें, लेदर की लीश ले लें, जो प्रॉपर लीश हो। चेन में नहीं लाना, ताड़ी मेहरबानी। मैं हाथ नहीं जोड़ सकता, एक कार नाल मेहरबानी ताड़ी। डॉग को देखा और ज़रा जजिंग चल रही है अभी, लेकिन देखते हैं थोड़ा सा क्या हो रहा है। अभी
देखिए ये उनसे मेरे लाड क्या ठीक है घर से गेट 3 से We won! You, how happy I am. We won the first place. आखिरकार First. शैडो को दिखाओ जो जीता बेचारा बंदा। No, wait, she. First place, my boy. Yeah, अच्छा, don't. Certificate we got. Shadow, Usman, Dart, the winner, and Dutch Shepherd is the breeder. Position is first. Yeah, we did it. First prize, guys. ये देखिए जी हमारी टीम शेफर्ड्स की वी आर ऑल शेपर्ड्स। अब ये बताएं इनमें से जर्मन शेपर्ड कौन सा नहीं है? वो जो वीडियो बना रहा है वो ओके ये ले ये देखें हमारा शहजादा। ये बताओ ना किसका ये शरूर प्रैंकस्टर का शरूर प्रैंकस्टर का। आगे ना इधर कैमरा पता क्या हुआ आगे ना यार वो एक बड़ी ना खतरनाक चीज है पता क्या हुआ क्या? हैरी भाई ने कुत्ते को काट लिया कुत्ते को टीके लग गए ओए हैरी को कुछ भी नहीं हुआ कुत्ते को टीके लग गए कुत्ते से भी गया। तो ठीक है गाइस बाय बाय ये जा रहे हैं अल्लाह हाफिज़ कह सी दो। यू नेक्स्ट वीडियो अल्लाह हाफिज़ शारून जूनियर। हाँ, अगर आप शारून भाई को पता नहीं है तो इनका चैनल चलो नीचे ये तो- डिस्क्रिप्शन में है, हाँ, गो एंड सब्सक्राइब चेक आउट। करना, हाँ, सब्सक्राइब लाजमी करना है। ना ना कि आगे मारूंगा गाइस फाइनली खत्म हो गया डॉग शो। फर्स्ट प्राइज आएगी और सच में मैं कभी जिंदगी में किसी चीज में फर्स्ट नहीं आया। हमारे कुत्ते आते हमारे कुत्ते फर्स्ट आए हैं। हैं। शैडो को दिखाई देख ये रही मेरी शैडो, अंधेरे में दिख नहीं रही लेकिन तो गाइस घर आ गए हैं। डॉग शो बहुत अच्छा था, ख़त्म हो गया और शैडो बना फर्स्ट प्राइज। तो इसी के साथ हमारी ये व्लॉग का एंड होता है। अगर छोटा था तो माफ़ी, अगर बहुत लंबा था तो माफ़ी। मैं एडिट करके चेक करूँगा कितना छोटा कितना हो सकता है। तो अल्लाह हाफिज़ एंड बाय बाय फ्रॉम द शैडो।